अस्सलामुअलैकुम। नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल और हेलो। आई होप आप लोग ठीक ठाक हैं, मज़े में खुश हैं। हमने एक दो बार ना वीडियो देखी थी, इसमें क्रिकेटर्स के सारे घर दिखाते हैं और उसमें विराट कोहली का भी घर दिखाया था, लेकिन बाहर से दिखाया था। अंदर से नहीं। आज हमारी वो हसरत पूरी होने वाली है कि विराट कोहली का जो घर है वो हमें अंदर से देखने मिलेगा। इसमें वो भी रह रहे हैं ना? ये मुझे नहीं पता, उनके काफ़ी घर हैं। अब ये कौन से किसी अपार्टमेंट में? हाँ, रहते तो अपार्टमेंट में। ये कौन से वाला घर है मुझे नहीं पता। इनसाइड विराट कोहली स्पेशियस नेचर इंस्पायर्ड हॉलीडे होम है। जहाँ पे छुट्टियां अच्छा, मनाते हैं, बड़े holiday लोगों home। की बड़ी बातें होती है। हॉलीडे होम अलग होता है, होम अलग होता है। तो हॉलीडे होम का मतलब है जहाँ छुट्टियों में जहाँ आते छुट्टियों में होंगे, आते हैं। कुछ हाँ, ऐसा। तो इनका ये कौन से वाला घर है? एक तो हमने देखा था, उसके बाद लिखा हुआ था द कोहलीज या कोहलीज करके ना। वो डिजर्व भी करते हैं उसके पीछे। हाँ, मेहनत बहुत है ना उनकी। दिन रात तो ये है अलीबाग। आर्किटेक्चरल डाइजेस्ट इंडियन चैनल से हमारे पास है, शायद इन्होंने इसका सारा वो किया होगा, आर्किटेक्चर वगैरह का काम। तो यार देखते हैं, और हमें भी देखने पता चले कि यार विराट कोहली ने अंदर से घर कैसा रखा हुआ है। देखने के बाद करेंगे डिस्कशन। AD visits. ओहो, Hi AD, this is Virat Kohli. Welcome to my holiday home in Alibag. अच्छा, अलीबाग में है। अलीबाग का बड़ा The नाम सुना। important thing for me in a holiday home is the feeling you get when you enter. The place has to make you feel absolutely relaxed, centered, peaceful, just feeling at home away from your regular home. So this is the living room. The most interesting feature for me was the double height cutout within the living space, which for me is very important because I love natural light. As you can see, there is no televisions here, there is no other source of entertainment, so this is where all the conversations will take place. अच्छी बात है। I really value and cherish to have meals together as a family. To be very honest, I did not do enough of that as a kid myself. I know people are doing different things in their life. Most of the day I was out, practicing and stuff. But whenever there was a occasion in the house, the common place was the dinner table where all the food will be spread out and everyone sits together. So अच्छी बात है something that what I could not do enough of. कि जो मैं नहीं कर सकता। That we don't miss out on that. अब मैं करता हूँ। बहुत खूबसूरत है। एक टेबल पे खाना बड़ा। Spending time here and what makes my life comfortable and easy is the Avas app. It gives me a dashboard of all the information that I need, but my most favorite feature of the app is the fact that it automates my home. Check it out. हाँ, ये पर्दे अच्छा। When you're part of so much going on all the time and things are so hectic on the outside, you always want to get away as much as possible. सब plants हैं। Alibag allows us to do that, and I feel really, really good whenever I've been here and all the intensity of what's going on just comes down and you feel relaxed. फूल और सारा फील बड़ा प्यारा है। Part of the house for me, the outdoors. Here is where I like to sit down and have a cup of coffee and really chill out and relax. सही ड्रीम हाउस है। Really on holiday. If that makes any sense to people who take proper holidays, I don't think it would. But in my case, I'm always on a fixed diet. I'm always on a fixed training routine, and hence my morning routine is pretty similar. Wake up, just chill out, relax, drink some lemon water, really ease into the morning, and then start with breakfast, and from there the day goes on. It's all about bringing your energies into sync. Daylight सारी आ feeling centered. कह रहे ना नेचुरल लाइट मुझे पसंद। In all the other spots in the house, and as much as those areas are important and you do all the activities through the day in different places, it's always your room that you come back to and you feel like, okay, the day is done, now you unwind, relaxed, really switch off from everything else. Family for me is absolutely top priority. I know I'm busy playing cricket, but I always want to just get back home as soon as possible. Work is a part of life that one needs to balance. I think we get it wrong the other way around a lot of times. We try to balance life within work. So I'm in that space now where work is a small part of my life, which I'm trying to balance, and not the other way around. So guys, that was it. I feel a home is an extension of one's personality, and thank you for visiting my holiday home. I hope you guys liked it. See you in the bag.
नाइस। हॉलीडे होम। अच्छा, बड़े लोग जो होते हैं, अमीर लोग होते हैं, या जो ये इतना बिजी होते हैं ना, हॉलीडे होम तो होता है लेकिन इनके पास टाइम नहीं होता। तो वो बता भी रहे थे कि, और जिस तरह से वो अपनी फैमिली को कह रहे हैं कि बचपन में मैं नहीं फैमिली के साथ बैठ पाया, प्रैक्टिस पे जाता था, एक टेबल पे बैठ के खाने में, कहते हैं हमारे यहाँ भी कहते हैं कि एक टेबल में बैठ के खाओ ना तो बड़ी बरकत है उसमें, बड़ा अच्छा कह रहे हैं कि मैं वो करता हूँ, मैं करता हूँ। और नेचुरल लाइट इनको पसंद है, फिर प्लांट्स बहुत ज्यादा थे। हाँ, ग्रीन नेचर मुझे भी नेचर बहुत पसंद है। अच्छा, इनकी सबसे मुझे लगी, इन्होंने बताया कि जो लिविंग रूम है ना, तो कोई सोर्स ऑफ एंटरटेनमेंट नहीं है वहाँ पे, टीवी नहीं लगाया हुआ वहाँ पे सिर्फ आप बैठो तो बातें करो, बुक रीड कर लो। हाँ, रूम्स में इन्होंने लगाया, लेकिन अक्सर लोग यूं करते हैं, उल्टा होता है इस तरह कि लोग कहते हैं लिविंग रूम में हम टीवी लगा लेते हैं, बेडरूम्स में नहीं लगाएंगे, क्योंकि बेडरूम्स में आप का टीवी नहीं होना चाहिए। तो कुछ लोगों का अपना अपना ये हो, हमारा बेडरूम में, तो लोग कहते हैं कि बेडरूम रिलैक्स करने की जगह। बाकी ये कि जहाँ पे बैठ के नाश्ता बाहर कहते हैं मैं कॉफ़ी शॉफ़ी पीता हूँ, वो कितना प्यारा बना हुआ है, सामने स्विमिंग पूल, वाइब्स अच्छी आ रही थी और काफ़ी बड़ा लग रहा था। हाँ, तो फैमिली का बेसिकली वो कहते हैं कि मैं बड़ा फैमिली को प्रायोरिटी देता हूँ, और जैसे ही मुझे पास टाइम होता है तो मैं फैमिली के साथ गुजारता हूँ। और कहते हैं मेरा होता है कि मैं जल्दी जल्दी से अपनी फैमिली के पास जाऊँ, क्योंकि उस दौलत का या उस घर का फ़ायदा क्या जिसमें फैमिली साथ ना हो। बहरहाल इनके, मुझे इंटीरियर भी बहुत अच्छा लगा इनका। अच्छा, इन्होंने बड़ा अच्छा वो किया हुआ है, अपना बेडरूम बड़ा अच्छा सा डेकोरेट किया हुआ है। बेडरूम कहते हैं मेन तो ये, यहाँ पे टाइम तो वो भी, हमने यहाँ होटल भी देखा था, हाँ, कितना खूबसूरत है, उधर भी नेचर से रिलेटेड बहुत सी हाँ, चीजें नेचर इनको बहुत पसंद है। आप लोगों को कैसा लगा इनका अलीबाग वाला घर, हमें जरूर बताइएगा, रिएक्शन अगर अच्छा लगा तो। So what to do, like, share और सब्सक्राइब, और हमारे ब्लॉग चैनल के लाइक शेयर सब्सक्राइब कर लो। इंस्टाग्राम पे आप हमें फॉलो कर सकते हैं, लेटेस्ट फोटो स्टोरीज और अपडेट्स के लिए। इसी तरह हम आपके लिए लाएंगे नए नए डिफरेंट एक्शंस डेली। तब तक के लिए अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा।